जनाब उम्मीद करना कि सारे वीर भरा ठीक होंगे जी, खैरियत नाल होंगे जी। अल्लाह तुहानू सारे वीर भरावां नूं तंदुरुस्ती देवे, सेहत देवे, लंबी जिंदगी देवे जी। अज दा असीं नया चैनल स्टार्ट किया है जी काशिफ हकीमत के नाम तो, जिंदे विच तुहानू देसी अद्वियात की इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। अगर किसी भी वीर भरा नूं कोई भी मसला मसैल या कोई भी बीमारी होवे तो साढ़े कमेंट बॉक्स में लाजम दसे, उनके मुताबिक तुहानू नई एक वीडियो विखावा करांगे जी। अज का साड़ा पहला टॉपिक है केड़ा खांसी के मुतलिक, इहदे छोटे बालों छोटे बच्चों के मुताबिक और बड़े वीर भरा के मुताबिक। इहदे सब तो पहले तो खांसी तुहानू परहेज लाजमी है, तो अद्वियात बाद च। तुसीं सारे नाल पहले केड़े चीज़ों के परहेज करने ने जी। चावल हो गया, तली कोई भी चीज़ है उनका परहेज करना है जी। और इस तो अलावा केड़े छोटे बच्चे ने उन्होंने वास्ते शरबत ते स्यातूत चेक करो जी, स्यातूत। और इस तो अलावा केड़े बड़े भाई हजरात ने केड़े मतलब कि 15-20 साल की उम्र के ने उन्होंने वास्ते संदल शरबत है जी। और इस तो अलावा केड़े वडेरे बंदे ने जी, सारे बुजुर्ग हजरात, उन्होंने वास्ते है जी कैफकॉन शरबत। इस तो अलावा अगर किसी भी वीर भरा नूं किसी और चीज़ की इन्फॉर्मेशन चाहिए हो साढ़े कमेंट बॉक्स में लाजमी दस्यो। साढ़े चैनल सबसक्राइब करो, लाइक करो, बैल आइकन दबाओ ताकि साढ़ी नई आने वाली वीडियो तुहाडे कोल आसानी पहुँच सके इंशाअल्लाह।